नमस्कार सभी विद्यार्थियों को। आज एक और नए वीडियो में नए सवाल के साथ इस समय मैं आपको एनटीपीसी 2025 में जो त्रिकोणमिति के सवाल पूछे गए थे उन्हीं सवालों को हल करके आपको बताता हूं। बिल्कुल बेसिक के साथ बताता हूं, जिससे कि अगर जो भी सवाल हो उस सवाल में जो भी सूत्र लगते हैं, अगर वो सूत्र आपको नहीं पता है तो आपको याद भी हो जाएंगे और उस प्रकार के जो भी प्रश्न होंगे उन प्रश्नों को आप आसानी के साथ कर सकते हैं। तो इस सवाल को देखते हैं। तो वो सवाल में आपको दिया हुआ है, आपको समझ में नहीं आया तो क्या करना है, तो एक ही कार्य करना है। यहाँ पर हम एलसीएम लेंगे और एलसीएम लेंगे तो हमको जो प्राप्त होगा वो होगा सेक स्क्वायर थीटा माइनस 1 बटा सेक थीटा। क्योंकि यहाँ पर हम एक मानेंगे, एलसीएम लेंगे, हमको सेक थीटा मिलेगा, एक से भाग देंगे सेक थीटा मिलेगा, सेक थीटा के सेक थीटा से गुणा करेंगे सेक स्क्वायर थीटा प्राप्त हो जाएगा। सेक के लिए भाग देंगे एक आएगा, एक से एक के लिए गुणा करेंगे तो हमको माइनस 1 प्राप्त हो जाएगा। गुणा कोई भी निशान ना हो तो गुणा का निशान होता है। यहाँ इसी प्रकार से यहाँ पर गुणा एलसीएम लेंगे तो हमको कॉसेक स्क्वायर थीटा माइनस 1 बटा कॉसेक थीटा प्राप्त हो जाएगा। इसी प्रकार से यहाँ पर साइन स्क्वायर थीटा माइनस 1 बटा साइन थीटा प्राप्त हुआ। अब सेक स्क्वायर थीटा माइनस 1 बराबर होता है tan स्क्वायर थीटा, कॉसिक स्क्वायर थीटा माइनस 1 बराबर होता है कॉट स्क्वायर थीटा, सेक स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा माइनस 1 बराबर होता है माइनस का कॉस स्क्वायर थीटा। हाँ, एक सूत्र होता है कॉस माइनस का कॉस स्क्वायर थीटा बराबर साइन स्क्वायर थीटा माइनस 1। एक ये तीनों सूत्र हैं यहाँ पे। इन तीनों सूत्रों को अगर इसकी जगह हम क्या लिखेंगे, tan स्क्वायर थीटा बटा में हमको दिया हुआ है सेक थीटा। सेक थीटा को हम लिख सकते हैं इनटू कॉस थीटा। इस प्रकार से लिख सकते हैं। तो बने रहिएगा वीडियो में। देखो मैं आपको फिर बेसिक के साथ बताऊंगा। जैसे हमारा कॉस थीटा दिया हुआ है इनटू सेक थीटा बराबर होता है 1। अगर मैं कॉस थीटा बराबर लिखना चाहूँ तो एक और ये जाएगा इसके बटे में। हम कह सकते हैं अगर कहीं पर 1 बटा सेक थीटा है तो वहाँ पर हम लिख सकते हैं कॉस थीटा। इसी प्रकार से मैंने यहाँ पर 1 बटा सेक थीटा है, बटे में सेक थीटा है तो इसको मैंने डायरेक्ट लिख दिया कॉस थीटा। यहाँ पर हमको कॉट स्क्वायर थीटा, यहाँ पर क्या दिया हुआ है कॉसिक थीटा, इसको हम लिख सकते हैं साइन थीटा। क्योंकि एक और सूत्र होता है साइन स्क्वायर साइन थीटा इंटू कॉसिक थीटा बराबर 1। अगर मैं साइन थीटा बराबर लिखना चाहूँ तो ये बटे में जाएगा 1 बटा कॉसिक, वो कॉसिक थीटा है। 1 बटा कॉसिक थीटा कहीं पर है उसको हम लिख सकते हैं साइन थीटा, इसीलिए मैंने साइन थीटा लिख दिया। यहाँ पर आपको दिया हुआ है माइनस का कॉसिक थीटा बटा साइन थीटा। अब हम काटेंगे तो देखो हमारा क्या क्या कटेगा, साइन थीटा से साइन थीटा काट देते हैं कॉट थीटा टेन थीटा, ये भी आपस में कट जाएंगे। किस प्रकार से कटेंगे, क्योंकि मैं इसकी जगह कॉट थीटा हो चाहे हम टेन स्क्वायर थीटा चाहे कॉट स्क्वायर थीटा, इनको हम बदल सकते हैं। किस प्रकार से बदलेंगे यहीं पर मैं आपको बता देता हूँ। टेन स्क्वायर थीटा इंटू कॉट स्क्वायर थीटा बराबर होता है 1। हम टेन स्क्वायर थीटा बराबर लिख सकते हैं कॉट बटे में जाएगा। हम कह सकते हैं कहीं पर टेन स्क्वायर थीटा है वहां पर हम लिख सकते हैं 1 बटा कॉट स्क्वायर थीटा। अब यहाँ टेन थीटा है इसको हम 1 बटा कॉट स्क्वायर थीटा लिखेंगे और यहाँ पर गुणा में है तो हम क्या करेंगे टेन से कॉट हमारा कट जाएगा, क्योंकि यहाँ पर हम 1 बटा कॉट थीटा लिखेंगे और ऊपर हमको कॉट थीटा दिया हुआ है तो ये दोनों क्या करेंगे काट देंगे। तो हमको जो प्राप्त हो जाएगा वो यहाँ पर कॉस थीटा और यहाँ पर माइनस कॉस स्क्वायर थीटा। अगर इन दोनों की गुणा करते हैं तो हमको प्राप्त हो जाएगा माइनस का कॉस की घात 3 थीटा। जो आपका ऑप्शन है वो डी हो जाएगा। आशा करते हैं दोस्तों आपको बढ़िया तरीके से समझ में आया होगा। अब आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में अगले सवाल के साथ।